आज मैं बना रही हूँ एक काढ़ा अजवाइन के पत्तों से, जो सर्दी खांसी में बहुत असरदार होता है। इसको बनाने के लिए मैंने लिया है 2 कप पानी। उसमें डाले हैं 5 से 6 अजवाइन के पत्ते, थोड़ी सी अदरक, कुछ पत्ते तुलसी के, 4-5 काली मिर्च, एक छोटा टुकड़ा दालचीनी का। और जब ये सब उबल जाएगा 5 से 6 मिनट तक उबालने के बाद मैंने इसमें डाला है थोड़ा सा गुड़। अब बात करते हैं हम इसके बेनिफिट्स के बारे में। अगर आपको कहीं पर भी कफ है, चेस्ट या नेजल कंजेशन है, सोर थ्रोट, साइनस इन्फेक्शन कुछ भी है, तो ये नेचुरल एक्सपेक्टोरेंट का काम करता है, म्यूकस को लूज करके शरीर से बाहर निकाल